हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू डॉक्टर जीवतराम हेल्थ एंड ब्यूटी टीवी। नो ड्रामा, नो कॉमेडी, ओनली रेमेडी। फ्रेंड्स, आज मैं इस वीडियो में खांसी के मुतलिक कुछ दवाई हैं वो डिस्कस करने वाला हूं। जो बच्चे जिसे कफ़ है, ड्राई कफ़ है या स्प्यूटम के साथ कफ़ होती है लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन की वजह से या अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन की वजह से या नमूनिया की वजह से या क्रोनिक ब्रोंकाइटिस की वजह से या अस्थमा की वजह से दम हो जाती है, तो इस वीडियो में मैं खांसी के मुतलिक कुछ दवाइयाँ डिस्कस करने वाला हूँ। फ्रेंड्स, सबसे पहली जो दवाई आती है वो है एसीफाइल कफ़। एसीफाइल कफ़ जो बच्चे जिसे लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन या अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन या नमूनिया की वजह से या दम जिसे हम अस्थमा कहते हैं उसकी वजह से खांसी होती है, या ड्राई कफ़ या स्प्यूटम की वजह जो स्प्यूटम कफ़ के साथ आता है, तो उस कफ़ के लिए ये सिरप बहुत अच्छी सिरप है। तो फ्रेंड्स, इसे जो लेने का तरीका ये है कि जो बच्चे हैं वो इसे दिन में 3 से 4 मरतबा ले सकते हैं। तो डिफरेंट एज में डिफरेंट इसका डोज है। जो चिल्ड्रेन बच्चे हैं वो इसे आधा से 1 चम्मच दिन में 3 से 4 मरतबा ले सकते हैं, और जो इन्फेंट्स हैं, जो बच्चे जिसकी उम्र 6 महीने से 12 महीने तक है, वो इसे 1/4 टीस्पून दिन में 3 से 4 दफ़ा इसे ले सकते हैं। 1/4 यानी कि चौथा हिस्सा, 1 चम्मच का चौथा हिस्सा वो बच्चे, वो इन्फेंट्स जिसकी उम्र 4 महीने से 12 महीने तक है, वो इसे चौथा हिस्सा ले सकते हैं। और जो बच्चे चिल्ड्रन हैं जो 12 महीने से बड़े हैं, तो वो इसे आधा चम्मच दिन में 3 दफ़ा इसे ले सकते हैं। और जो एडल्ट्स हैं जिसे खांसी होती है दम की वजह से या नमूनिया की वजह से या अपर लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन या क्रोनिक ब्रोंकाइटिस की वजह से, तो वो इसे 1 से 2 चम्मच दिन में 3 से 4 मरतबा ले सकते हैं। तो ये एसीफाइल कफ़ एक बहुत अच्छी सिरप है। इसमें होता है एसीफाइलिन, पेप्राजिन और इसके साथ डाइफेनहाइड्रामाइन। तो ये जेनेरिक नेम इसमें इस्तेमाल होते हैं और ये बहुत अच्छी ब्रांड है। आप इसे खांसी के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं और बच्चे स्पेशली इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरी जो खांसी के लिए सिरप इस्तेमाल होती है उस सिरप का नाम है बेबीनॉल। बेबीनॉल सिरप ये खांसी के लिए बहुत अच्छी सिरप है, और इसे बच्चे कैसे ले सकते हैं, जो बच्चे डिफरेंट एजेस के, उसमें इस बेबीनॉल सिरप का कौन सा डोजेज है मैं आपको बताने वाला हूं। तो ये है बेबीनॉल सिरप, आप देख सकते हैं ये बेबीनॉल सिरप है। इसे अंडर 2 ईयर्स, 2 साल से कम बच्चे इस बेबीनॉल सिरप को नहीं ले सकते। जो बच्चे 6 से 12 साल के बच्चे हैं वो इसे 2 चम्मच दिन में 3 मरतबा ले सकते हैं। और जो एडल्ट्स हैं, जो बच्चे 12 साल से बड़े हैं, वो इसे 2 से 4 चम्मच 6 से 8 घंटे के वक्फे पे इसे ले सकते हैं। तो ये बेबीनॉल सिरप बहुत अच्छी है। जो बच्चे अंडर 2 ईयर्स हैं, 2 साल से कम हैं, वो इसे नहीं ले सकते। जो 2 साल से 6 साल के जो बच्चे हैं वो 1 चम्मच दिन में 3 मरतबा ले सकते हैं या 2 मरतबा भी ले सकते हैं। और 6 से 12 साल के जो बच्चे हैं वो 1 से 2 चम्मच दिन में 3 मरतबा ले सकते हैं। और जो एडल्ट्स हैं वो इसे 2 से 4 चम्मच दिन में 3 मरतबा ले सकते हैं। और ये बेबीनॉल सिरप बहुत अच्छी है। इस बेबीनॉल सिरप में जो इंग्रेडिएंट्स होते हैं क्लोरफेनिरामाइन और डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन, ये दोनों एंटी एलर्जिक हैं, और ये ड्राई कफ़ के लिए बेबीनॉल सिरप बहुत अच्छी सिरप है। ये बच्चे इस्तेमाल कर सकते हैं। जो 2 साल से बड़े बच्चे हैं वो इस बेबीनॉल सिरप को इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बहुत अच्छी सिरप है। तीसरी जो खांसी के लिए सिरप आती है वो है वेंटोलिन सिरप, जिसमें होता है सल्ब्यूटामोल। आप देख सकते हैं ये वेंटोलिन सिरप है जिसमें होता है सल्ब्यूटामोल। जो बच्चे जिसे अस्थमा की बीमारी है, जिसे दम की वजह से खांसी होती है या अपर लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन की वजह से खांसी होती है, तो इसके लिए ये वेंटोलिन सिरप बहुत अच्छी है। और जो बच्चे जिसे क्रोनिक ब्रोंकाइटिस या ब्रोंकोस्पाज्म की वजह से या एम्फाइसेमा की वजह से जो खांसी होती है, उन बच्चों के लिए ये बहुत अच्छी सिरप है। जो बच्चे जिसकी उम्र 2 से 6 साल है,
वो इसे आधा चम्मच दिन में 3 मरतबा ले सकते हैं। और जो बच्चे जिसकी उम्र 6 से 12 साल उम्र है, ये इस वेंटोलिन सिरप को 1 चम्मच दिन में 3 मरतबा ले सकते हैं। और जो बच्चे जिसकी उम्र 12 साल से ज़्यादा है, वो इसे 1 से 2 चम्मच दिन में 3 मरतबा ले सकते हैं। और ये बहुत अच्छी सिरप है। और जो एडल्ट हैं वो इस वेंटोलिन सिरप को दिन में 3 मरतबा इस्तेमाल कर सकते हैं, 2 चम्मच दिन में 3 मरतबा इस्तेमाल कर सकते हैं। ये वेंटोलिन एसीफाइल कफ और बेमिनॉल सिरप बच्चों के लिए बहुत अच्छी सिरप है। अगर जिन बच्चों को खांसी है तो वो बच्चे इस सिरप्स को इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बहुत अच्छी सिरप है खांसी के लिए। फ्रेंड्स, ये तीनों सिरप खांसी के लिए बहुत अच्छी सिरप हैं। आप इसे बच्चों के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बहुत अच्छी सिरप है खांसी के लिए। और आज के लिए वीडियो में इतना ही काफ़ी। अगर आपको डोज से मुतल्लिक कोई कन्फ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई करूंगा। और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसके साथ बेल बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर न्यू आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच पाए। और तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। स्टे ट्यून्ड विद माई चैनल। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।